एक माली अपने फूलों से सजी खेत की रखवाली कर रहा था। तभी एक छोटी सी लड़की हंसती हुई आई और फूलों को तोड़ने का प्रयास करने लगी, लेकिन माली ने उसे फूल तोड़ने से मना कर दिया। वह लड़की उदास हो गई और काफी देर तक वहीं खड़ी रही। लेकिन फूलों पर रंग बिरंगी तितलियों का नाचना, भौरों का गुनगुनाना उसकी चेहरे पर फिर से मुस्कान ला देती है और वह खुश हो जाती है। थोड़ी देर बाद फूलों के कुछ व्यापारी आए और वे सारे फूल खरीद लिए। इसके बाद वे लोग एक एक कर फूलों को तोड़ने लगे। लड़की को कुछ समझ में नहीं आया। थोड़ी देर बाद वहां वीरान छा गया। सारी तितलियां और भौरें जा चुकी थी। लड़की वहीं खड़ी उस माली को देख रही थी। माली कुछ रुपए लिए काफी खुश दिख रहा था। तभी उसका ध्यान उस लड़की पर गया। माली को अच्छा नहीं लगा। वह अपने खेत और उस लड़की को देखकर उदास हो गया। थोड़ी देर बाद लड़की ने उस माली को उदास देखकर बोला, अंकल आप इतना उदास क्यों हो गए? बेटा मैंने तुम्हारी और इस खेत की खुशियां छीन ली, जो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, माली ने कहा। लड़की थोड़ी गंभीर भाव से बोली, अंकल मैं तो ठीक हूँ, पर इस खेत के फूलों को देखकर बहुत सी तितलियां और भौरें नाच गा रहे थे। अब वो कहाँ गए होंगे? माली थोड़े समय के लिए शांत हो गया और सोचने लगा, मैंने तो कभी उनकी बारे में सोचा ही नहीं। अब माली को आगे क्या करना था उसे समझ में आ गया था। उसे उनकी उदासी का हल मिल गया था। वह थोड़ा मुस्कुराया और उस लड़की से बोला, बेटा मैंने निश्चय किया है कि अब से मैं अपने खेत के बगल में स्पेशल गमले में फूल लगाऊंगा, जिसे मैं कभी नहीं तोड़ूंगा। इससे यहाँ तितलियों और भौरों की खुशियाँ हमेशा बनी रहेगी और खेत कभी भी वीरान नहीं लगेगी। लड़की ये बात सुनकर फिर से खुश हो गई। दोस्तों, हमारे जीवन में भी अक्सर इस तरह की घटनाएं होती रहती हैं। हम अपनी भला और स्वार्थ के पीछे इतने रम जाते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता है कि हमारे इस काम से दूसरों के जीवन में क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर हम थोड़ी सी भी इस पर ध्यान दें तो निश्चित तौर पे हम कुछ लोगों की खुशियों की वजह बन सकते हैं। और कहते हैं न, जो दूसरों की खुशियां का ख्याल रखते हैं उनकी खुशी हमेशा बनी रहती है। तो दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही मोटिवेशनल कहानियां लाता रहूंगा। धन्यवाद।